तो भाई यहाँ पे मैं जा रहा था तो मेरे को लगता है इधर बंदा, और तेरे भाई के पास शॉटगन रहती है तो तेरा भाई समझ लो बहुत प्रो है। शॉटगन है मेरे के पास, कोई माई का लाल खूंख नहीं पाएगा क्योंकि मेरे पास शॉटगन। तो ये बंदा ऊपर देख रहा होता है, इसे लगता है मैं ऊपर हूँ, लेकिन मैं नीचे रहता हूँ और मैं इसे पेल लेता हूँ। तो पेलने के बाद मैं पूरा फिनिश कर देता हूँ और तभी इसका आशिक, देखो अभी इसका आशिक आएगा। मैं उसे थोड़ा डैमेज देता हूँ लेकिन उसे कोई और नॉक कर देता है थर्ड पार्टी वाला, तो मैं उसका नॉक वाला किल चोरी कर लेता हूँ भाई। तो अभी तो वो पक्का बहुत गुस्सा होगा भाई क्योंकि मैं उसका किल चोरी करता हूँ। तो वो इधर भाग गया भाई और मैं यहाँ पे हिलते रहता हूँ कब वो बाहर निकले और मैं कब उसकी मार छोड़ दूँ। तभी वो अचानक से निकलता और मैं एक हेडशॉट मारता हूँ और मार छोड़ता हूँ। लाइक करो और सब्सक्राइब करो।